आर्मी का सर्जिकल स्ट्राइक में या एयरफोर्स का एयर स्ट्राइक में सैक्रिफाइस नहीं हुआ। हमने सिर्फ टेररिज्म पे अटैक फोकस किया और सफल होकर वापस आए और पूरी दुनिया ने हमारा समर्थन किया। अब आज का ये बयान श्री सैम पित्रोदा का यह दिखलाता है कि उनका मानना यह है कि यह गलत किया हमने। यह तो दुनिया के किसी देश ने नहीं कहा, और किसी ने अगर कहा यह तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक नेशंस ने भी नहीं कहा, कंट्रीज ने नहीं कहा, केवल यह पाकिस्तान ने कहा। और उस लाइन को सपोर्ट करने वाले इस देश में आ जाएं और इस देश में एक राजनीतिक दल के आइडियोलॉग हों तो इस देश का दुर्भाग्य है। मैं ये कहूंगा कि देश को अब यह तय करना है कि वो पुरानी जो सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन थी कि वो एलओसी और इंटरनेशनल बॉर्डर को पार करके रोज टेररिस्ट भेजें और हम लोग उसको अपने आप को डिफेंड करते रहें। मैं गौतम गंभीर यहां बैठे हैं तो इसलिए क्रिकेट का उदाहरण देके ये ज्यादा सरलता से समझाऊंगा। मैच कभी बैकफुट पे खेल के जीता नहीं जाता, फ्रंट फुट पे जीता जाता है, रन तभी बनते हैं। और यही हमारी सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन में इवॉल्व हुआ है। अगर गुरु कैसा हो, ऐसा हो और उसके विचार ऐसे हो तो शिष्य कितना निकम्मा निकलेगा, आज इस देश को भुगतना पड़ रहा है। इट्स अ वेरी अनफॉर्चुनेट स्टेटमेंट फॉर इंडिया एन इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू दैट समबडी हुज एन आइडियोलॉग ऑफ द कांग्रेस पार्टी हैज सेड सो। आई थिंक सच पीपल हैव नो कनेक्ट विद इंडिया सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स। द पेन दैट वी हैव सफर्ड, द लॉस दैट वी हैव सफर्ड ओवर द लास्ट थ्री डेकेड्स बिकॉज ऑफ टेररिज्म एंड द सेंटिमेंट ऑफ द इंडियन पीपल एंड द इंडियन फोर्सेस, आवर सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन हैज इवॉल्व्ड। We were earlier only defending ourselves when the terrorists came within the country. Today it has evolved that we go to the point of origin of terror and make a preemptive strike because that terror is aimed against India. That's the change which has taken place. Now every country in the world has supported us at the time of surgical strikes. They have supported us at the time of the air strikes. Only Pakistan was warning us against such an action. They were disapproving it and they were using the nuclear bluff. On both occasions the nuclear bluff was also called off. This is now an ideological battle between those who want to defend India through all instruments or strategies at its command, or those who want India to fight against terrorism with kid gloves and with their hands tied behind them. If the tutor has these views, then a student, I think, will do what the present student is doing. This is not the first time that a senior leader of the Congress party has made such a statement. Repeatedly such statements have been made. I am sure, and I am repeating what I have said earlier, Mr. Sam Pitroda will be very high in his TRPs on Pakistan TV today.
I am equally sure that the level of revulsion against this statement in India will also be very high. See, I echo what sir has just said, and I'm absolutely of the same opinion, and what sir has just mentioned to all of you. So, totally endorse that statement. You see, I'll tell you, just adding to what he says in response to your question, there is a basic erroneous premise in that theory, that why blame the whole country for what 8 people entered Mumbai on 26-11. This erroneous premise is a self-deception. It is based on a presumption that there is a distinction between the state actors and the non-state actors in Pakistan. Post 26-11, the non-cooperative attitude of the Pakistani successive governments and their reaction to Pulwama, coupled with the fact that you had structured camps, not a Shamiana camp in a forest, but these were like military training academies, such camps operating, conclusively shows that there is no distinction between state actors and non-state actors in Pakistan. The non-state actors are only an extended limb of the ISI. एक बात ऐड करना चाहता हूं अरुण जी की अनुमति से. साइम पित्रोदा यह नहीं समझते कि उन 8 लोगों के पीछे पाकिस्तान की पूरी सल्तनत खड़ी है. पायल नो दे वेंट अ स्टेप फर्दर. दे स्टैंड नॉट ओनली कॉम्प्रोमाइजेज द सिक्योरिटी ऑफ इंडिया, it compromises India as a nation. To say that the Pulwama attack was self-engineered is the Samajwadi Party a propagandist for Pakistan? Pakistan could not have loved anything more than the Samajwadi Party stand. Last question. Ashok. देखिए अरुण जेटली ने एक सुर में सब पर निशाना साधा है. सबसे पहले सैम पित्रोदा पर, हालांकि गौतम गंभीर को बीजेपी में ज्वाइन कराने के लिए एक कार्यक्रम था, लेकिन साथ में सैम पित्रोदा पर भी उन्होंने निशाना साधा. क्या कह रहे हैं अरुण जेटली, एक बार फिर सुनते हैं. उस सारी सिस्टम का एक अंग होते हैं, तो इसलिए आपके द्वारा ये शब्द का इस्तेमाल करना, काटा गया एक्सेट्रा, ये उपयुक्त नहीं होगा. बहुत बहुत धन्यवाद. अभी गौतम गंभीर जी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से मुलाकात करेंगे, तो जितने अपने कैमरामैन हैं वो सब लोग आ सकते हैं. को साफ तौर पर उन्होंने कहा कि मैच कभी भी बैकफुट पर नहीं खेला जाता, फ्रंट फुट पर खेला जाता है. और इसी वजह से, क्योंकि गौतम गंभीर साथ में है, तो उन्होंने ये इस बात का उदाहरण देते हुए कहा, क्योंकि वो क्रिकेटर हैं और वो नई पारी की शुरुआत करने जा रहे हैं, राजनीतिक सफर की शुरुआत करने जा रहे हैं बीजेपी के साथ. लेकिन अरुण जेटली ने पित्रोदा के बयान पर साफ तौर पर पलटवार किया है, निशाना साधा है कि सैम पित्रोदा पाकिस्तान की भाषा बोल रहे हैं देश में रहते हुए, क्योंकि जब गुरु ही ऐसा होगा तो शिष्य से फिर क्या उम्मीद की जा सकती है, शिष्य कितना निकम्मा होगा. ये जेटली ने कहा क्योंकि थिंक टैंक आइडियोलॉजी मानी जाती है और कांग्रेस को लगातार इस बात के थिंक टैंक आइडियोलॉजी के जरिए वो सपोर्ट करते हैं सैम पित्रोदा, और वो इस तरह की भाषा बोल रहे हैं जो कि पाकिस्तान की भाषा बोली जा रही है सैम पित्रोदा की तरफ से. एक छोटा सा ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होते हैं.